क्या कोल्ड और कफ पीछा नहीं छोड़ रहा? इसका इलाज आपके घर में ही है। आपके घर में रखी ये एक चीज आपको कभी भी सर्दी नहीं लगने देगी। इसके लिए आपको चाहिए 100 ग्राम बादाम, फिर बादाम की मात्रा का आधा यानी 50 ग्राम खांड और खांड की मात्रा का आधा यानी 25 ग्राम काली मिर्च। अब इन तीनों चीजों को अच्छे से मिक्स करके इनका बारीक पाउडर बना लीजिए। ये मिक्सचर खाने में भी काफी टेस्टी लगता है। कई लोग मौसम बदलने पर या सर्दियों के दौरान इसका 1 चम्मच लेना पसंद करते हैं। बादाम में हेल्दी फैट्स और न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं, जबकि काली मिर्च को आयुर्वेदा में रेस्पिरेटरी हेल्थ सपोर्ट करने वाले मसालों में माना जाता है। हालांकि अगर आपको बार बार कोल्ड, कफ या सांस से जुड़ी कोई समस्या रहती है तो डॉक्टर की सलाह जरूर लें। आपके घर का सबसे पुराना कोल्ड कफ नुस्खा कौन सा है? कमेंट में जरूर बताइए।